हेलो दोस्तों, मंडल डॉलर मोहित A to Z चैनल में आपका स्वागत है। जो आप देख रहे हैं ये आज के ज़माने का है कीबोर्ड। मैं जो दिखाने वाला हूँ वो है, ये तो पुराने ज़माने का कीबोर्ड है। इसका हम यही बोलते हैं, ये है टाइप मशीन। इसके बारे में बाद में बातें करेंगे। ये वाला दूसरा बड़ा मशीन, पुराना मशीन, ये है बड़ा वाला। ये 20 साल हो गया पुराना, देख पा रहे होंगे। ये इसमें टाइप टाइप किया जाता है। ये इसमें ये अक्षर बना हुआ है। अक्षर के सीध में ये वाले अक्षर इसमें छपा होता है और इसमें पेपर लगाया जाता है। पेपर लगाने के बाद उसमें छप जाता है। ये इसमें छप जाता है और छपने के बाद ऐसे इधर उधर हिला के फिर टाइपिंग किया जाता है। जितना भी मुझे पता है, इसमें रोल किया जाता है और टाइप किया जाता है। ये जो रोल, इसमें टाइप किया जाता है। इसमें घूम जाता है पूरा और टाइप किया जाता है। इसमें पेपर छपा होता है, इसमें टाइप किया जाता है। पीछे पीछे में कुछ नहीं है, बस ऐसे खाली। और जो कीबोर्ड में होता है ये, वो पेज छोड़ना पड़ता है। यह पेज छोड़ने के जगह ये जो है, इसमें जो रंग छपे होते हैं ना, वो रंग इसमें ऐसे इधर से जाता है और इधर ये वाला ऐसे रोल होता है और ये ऐसे रोल होता है। इधर इधर जाने पर इसमें चला जाता है, पूरा इसमें चला जाता है। और ये वाला ख़त्म हो जाता है। ये वाला ख़त्म होने वाला है, ख़त्म हो जाता है। और इधर से इधर जाने पर ये फुल हो जाता है। ये वाला फुल होगा। फिर ये फुल होने के बाद ये वाला फिर से इधर चला जाता है, फिर आके इधर फुल हो जाता है। इसी तरह ऐसे काम करता है। और इसमें ये जो कपड़े का होता है, कपड़े का जो होता है, इसमें रंग होता है, उसमें छप जाता है पूरा पेपर में। पहले जो टाइप मशीन का वीडियो बनाया था, उसके बारे में बात करेंगे। वो एक पहला वाला टाइप मशीन। ये जो कंपनी है, ये है तो रॉयल कंपनी का है। ये उसी की तरह है जो दिखाया था, बड़ा वाला मशीन, टाइप मशीन उसी तरह है। छोटा वाला है, ये छोटा वाला है। सब कुछ वैसे है। इसमें छोटा है मशीन, सब छोटा है, छोटे पार्ट्स का है। इसमें अलग टाइप के होते हैं, जैसे इसमें पूरा सेट होता है। पूरा पेज निकलता है, टाइप करने पर पूरा पेज निकल जाता है। और ये जो आज के ज़माने का कीबोर्ड है, ये प्रो डॉट, इसमें दिख रहा होगा प्रो डॉट, ये कंपनी है और ये रॉयल कंपनी है। इसमें टाइप करने में बहुत मुलायम है और इसमें बहुत, ये भी मुलायम है, ये भी सही है। लेकिन आज के ज़माने में यही ज़्यादातर चलाते हैं। इलेक्ट्रॉनिक का ज़माना आ गया है
फिर भी दिखेगा यहाँ पर तहसील वगैरह दिखेगा, तहसील में दिखेगा ये सब टाइप मशीन। और ये बड़ा मशीन है ये, इसमें ये दिख रहा होगा मीटर बना है, मीटर, ये जो लाइन में मीटर बना है, जब छापते हैं ना तो मीटर के हिसाब से ही छापते हैं, देख सकते हो। बस आज यही तक, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।